हाय दोस्तों, टेक टीवी में आपका पहली बार स्वागत है। मैं हूं दीप और मेरे साथ है मेरा फ्रेंड शिव। हम दोनों लेकर आए हैं लॉजिटेक X100 और X50 का साउंड कंपैरिजन। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको पहले दिखा देता हूं X100 का। ये मार्केट में थोड़ा ओल्ड है लॉजिटेक X50 के मामले में। ये पावर बटन है। पावर बटन ऑन करने के वक्त सिग्नल आता है, ये ब्लू सिग्नल। उसके बाद ये ब्लूटूथ प्रेस करना पड़ता है 3 सेकेंड और उसके बाद ऑटोमेटिक मोबाइल से कनेक्ट हो जाता है। वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन। और ये आता है माइक्रो USB 3.1 चार्जर केबल के साथ और ये ऑक्स केबल है। आप इसके थ्रू मोबाइल से डायरेक्ट कनेक्ट कर से गाना सुन सकते हैं। तो चलिए दूसरा ये X50 का बताते हैं हम। X50 का भी सेम है, पर ये ब्लूटूथ और पावर बटन एक ही बारे में एक ही अंदर दे दिया है इसके अंदर, और ये वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन बटन। तो चलिए शुरू करते हैं। हमको X100 का साउंड सुनाते हैं पहले आपको। तुमसे मिलने का कीड़ा अंदर है, वेटिंग कर ले तू, ओपन कैलेंडर है। तुमसे मिलने का कीड़ा अंदर है, वेटिंग कर ले तू, ओपन कैलेंडर है। सोम मंगल बुध गुरु शुक्र शनि रवि, आजा मेरी गली, आजा मेरी गली, आजा मेरी गली, आजा मेरी गली। तो सुन लिया है ना दोस्तों अब X100 का साउंड। अब चलिए दिखाते हैं आपको X50 का। तुमसे मिलने का कीड़ा अंदर है, वेटिंग कर ले तू, ओपन कैलेंडर है। तुमसे मिलने का कीड़ा अंदर है, वेटिंग कर ले तू, ओपन कैलेंडर है। सोम मंगल बुध गुरु शुक्र शनि रवि, आजा मेरी गली, आजा मेरी गली, आजा मेरी गली, आजा मेरी गली। आपको फिर से एक बार X100 का सुनाता हूँ कंफ्यूजन दूर करने के लिए। ये सॉफ्ट वाला गाना सुनाता हूँ आपको। तो चलिए सुनाते हैं। ये फुल वॉल्यूम से आपको सुनाता हूँ, इसके आगे नहीं जाता है वॉल्यूम। बातों को तेरी हम भुला ना सके, होके जुदा हम ना जुदा हो सके। दिल में है जिंदा हर घड़ी तू कहीं। चलिए यही सही गाना, सेम गाना आप X50 में सुन लीजिए। ये भी आपको फुल वॉल्यूम के साथ सुनाता हूँ, इसके आगे नहीं जाता है। अब बीप बीप सुन रहे हैं ना, इसके आगे वॉल्यूम नहीं बढ़ता। बातों को तेरी हम भुला ना सके, होके जुदा हम ना जुदा हो सके। दिल में है जिंदा हर घड़ी तू कहीं, होके जुदा हम ना जुदा हो सके। तो दोस्तों आपने सुन लिया है दोनों का एक साथ साउंड चेक। इसके जो वॉल्यूम देता है, फुल वॉल्यूम के साथ जो गाना बजता है,
इसके रिगार्डिंग ये थोड़ा लाउडनेस है, थोड़ा नहीं मैं बोलूँगा बहुत ही अच्छा लाउडनेस है। और इसका एक प्रॉब्लम है, ये आप बात नहीं कर सकते। इसके ना कॉल आंसरिंग बटन नहीं है इसके अंदर। इसके अंदर जो फैसिलिटी आपको मिलता है, ये आप कोई कॉल आने में ये इसके रिसीव करने के बाद आप बात कर सकते हैं, ये आप नहीं कर सकते। तो मेरे हिसाब से आप इस दोनों में से साउंड का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ये ले लेंगे तो साउंड का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, साउंड का कोई इशू नहीं आएगा, इसका ले लो। खाली आप साउंड सुनेंगे तो। और उसके साथ साथ आप कॉल फीचर भी चाहिए या कुछ और भी चाहिए तो ये मिल सकता है। और बैटरी बैकअप की बात करें तो दोनों ही सिमिलर देता है। 2 घंटा चार्ज दे तो दोनों ही 5 आवर्स 6 आवर्स आराम से चलता है। तो दोस्तों इसके बारे में साउंड क्वालिटी की सिर्फ बात करते हैं तो इसके बारे में ये थोड़ा आगे निकल जाता है। इसका साउंड क्वालिटी, लाउडनेस है, क्लियरिटी है, मतलब इसके आगे ये निकल जाता है। मेरे हिसाब से आप नया मॉडल X50 चूज़ करेंगे तो अच्छा होगा। और हम लोग और एक बात आपको बोलते हैं, अभी नया लॉन्च किया है हमने ये टेक रिव्यू वाला जो चैनल, आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। राइट साइड में जाकर रेड बटन में आप क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। और दोस्तों आपको इस वीडियो के बारे में कोई क्वेश्चन वगैरह पूछना है तो नीचे जाकर कमेंट कर सकते हैं, कोई क्वेश्चन का जवाब हम ज़रूर देंगे आपको। और आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो ज़रूर लाइक करना मत भूलिएगा। तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू।